आप लोगों को याद होगा मैंने इंटर बोर्ड और मैट्रिक बोर्ड के ऊपर इनके महार के ऊपर वीडियो बनाई थी सबसे पहले आप इस हराम खोर को देखें ये किस तरह लैपटॉप पे मज़े से अपना काम कर रहा है और बच्चों की पूरी मेहनत को काट रहा है बगैर कुछ पढ़े पूरे पूरे पेपर क्योंकि इनका एक माफिया है ये लोग पैसे कमाते हैं बच्चों को फेल करके री चेकिंग में ये डलवाते हैं फॉर्म के ऊपर कुछ लिखा होता है पैसे कम लिखे होते हैं और ये एक्स्ट्रा पैसे भरवाते हैं उनसे और आपको पता है कि इंटर और मैट्रिक बोर्ड के जो कोर्सेज़ हैं वो तो चेंज हुए नहीं है रट्टाफिकेशन चल रहा है हमें पता ही नहीं हम क्यों पढ़ रहे हैं क्या पढ़ रहे हैं क्या वजह है इसकी कोर्सेज़ भी चेंज नहीं हो रहे हैं अब तीसरी चीज़ मैं ये बोलूँगा कि अपनी गवर्नमेंट से ये इन काली भेड़ों को पकड़ा जाए जो इंटर बोर्ड और मैट्रिक बोर्ड में बैठे सबसे पहले इस बंदे को पकड़ें जो ये गलत सलत चेकिंग कर रहे हैं माँ बाप इतनी मुश्किल से पैसे भरते होंगे कमा के अपने बच्चों के और उस बच्चे पे क्या बीत रही हो बीतती होगी उन बच्चों पे जो इस तरह बुरी तरह फेल होते हैं फिर ये बोलता है पाकिस्तान में पढ़ाई नहीं हो रही और मुझे उन लोगों पर भी बड़ी हैरत है जो बोलते हैं हम इस बोर्ड से खुश हैं और बड़े सेटिसफाई हैं ये सही तरीके से तो आप लोग से तो बात करते नहीं है स्टूडेंट्स हैं आप लोग पता नहीं कैसे सैटिस्फाई हैं गवर्नमेंट से और अपने लोगों से मेरी ये दरख्वास्त है इसको पकड़ें और पकड़वाएँ इन इदारों को और इनकी वीडियोज़ बना के शेयर करें जितना हो सकता है शुक्रिया